हेलो गाइस, आज हम आए हैं हमारे एक घर के पास आगे 2 किलोमीटर दूर ये लोकेशन है। लोकेशन पर कुछ आवाज़ आ रही भाई। तो हम आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल MKD9 पर। आज हम आए हमारे छोटी सी गांव के बाहर, इधर है ना एक जंगल है छोटा सा, उसमें डरावनी आवाज़ें आ रही है अभी भी बहुत सारी। तो इसके बारे में हमारे राजू भाई बताएंगे सब कुछ। तो दोस्तों ऐसी क्या चीज़ है वो वहाँ पे, तो हम वहाँ पे आज जाके देखेंगे। तो मतलब कि जो भी लोग बाग उधर जाते हैं उनको बहुत डर लगता है और बहुत ही डरावनी आवाज़ आती है। क्या नहीं आती है वो, ऐसी क्या चीज़ है जो हम उसके बारे में हम वहाँ पे चल के फिर बाद में पता करेंगे वो क्या है और क्या नहीं है। तो चलते हैं, चलो। तो राजू भाई, ये जंगल कितना पुराना है? भाई ये बहुत ज़्यादा पुराना जंगल है और रात की 1 बज रही है और हम वीडियो बनाने के लिए जा रहे हैं, वो भी गाइस आपके लिए। टाइम बता भाई, टाइम बता तू। भाई आप यकीन नहीं करोगे, टाइम देख लो। ये देखो भाई, 1 बजने में सिर्फ एक फिक्स 1 बज रही है भाई। फिक्स 1 बज रही है भाई। चलो ये लास्ट लाइट लग रही है अंदर। अंदर कोई भी जंगल स्टार्ट हो चुका है, कोई भी लाइट नहीं है अंदर। तो राजू भाई, रास्ता किधर है इसका? भाई, इधर रास्ता, एक रास्ता इधर जा रहा है, एक आगे की तरफ जा रहा है। तो हम चलेंगे अगले वाले रास्ते पर। इस पे क्या हुआ भाई? इस पर भाई थोड़ा डर लगता है। इधर इधर खराब भी है रास्ता, रास्ता खराब है ना? लेकिन हम इस तरफ वाले रास्ते पर। चलो भाई, इधर चलते हैं अंदर। देख लो भाई, पूरा जंगल है। जंगली पहाड़ी इलाका है बिल्कुल ये। भाई आवाज़ें कैसे आ रही है यार यहाँ? भाई बहुत तेज आवाज आ रही है। भाई डर लगने लगा है भाई, ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ पे कुछ है यार। डर सा फील हो रहा है यहाँ यार। भाई बहुत तेज डर लग रहा है यार, वापस चलते हैं यार, चलो यार। कुछ ऐसा फीलिंग बहुत है, ऐसी है कि यहाँ पे कुछ है भाई। नेगेटिव एनर्जी है जो हमें रोक रही है आने जाने से। बहुत अंदर से घबराहट हो रही है मेरे को। भाई वो क्या बेटे? वो क्या, कुछ घोंसले हैं ऐसा? अरे पागल है, ये चिड़िया है क्या है? चमकल? क्या है? तितर? तितर? शायद नहीं यार, क्या चीज है वो? शायद हमको ऐसा लगता है चिड़िया बिठी है। वैसे छोटे छोटे चिड़िया नहीं होती क्या? घोंसले बना के बैठी है। हो चुका है इधर ठंड के मारे। गर्मी में भी ठंड लग रही है सालों इधर। भाई क्या हुआ? कुछ नहीं भाई, मेरा कुछ सामान छिपा के रखता है, मिल गया है। भाई चलो भाई वापस चलते हैं यार। ये क्या चीज? क्या है ये, देख तो। किसी का कपड़ा है इधर। भाई कुछ देर वेट करते हैं, यहीं रुकते हैं, चलते हैं भाई, आगे चलते हैं। काफी देर हो चुकी है। क्या था भाई? क्या था भाई? डर लग रहा है। चल भाई चल। भाई आवाज आ रही बहुत सारी।